गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. सी द फर्स्ट प्रॉब्लम इज गिवन हियर. इलस्ट्रेशन नंबर वन. फ्रॉम द फॉलोइंग ट्रायल बैलेंस ऑफ मिसेस गणेश एंड कार्तिक यू आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट फॉर द ईयर एंडेड 31 मार्च 2011 एंड बैलेंस शीट एज ऑन दैट डेट आफ्टर टेकिंग इन टू अकाउंट द एडिशनल इन्फॉर्मेशन. ओके, ट्रायल बैलेंस इज गिवन फॉर द ईयर ऑफ 31 मार्च 2011. स्टूडेंट्स, वी ऑलरेडी डिस्कस ट्रेडिंग, प्रॉफिट एंड लॉस बैलेंस शीट्स एंड देयर एडजस्टमेंट. नाउ टुडे वी आर गोइंग टू सॉल्व द प्रॉब्लम. बिफोर सॉल्विंग द प्रॉब्लम देयर इज सम प्रोसीजर एंड टुडे आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द प्रोसीजर हाउ टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स. फर्स्ट ऑफ ऑल द फर्स्ट आइटम इज सी द विच फॉर्मेट इज गिवन इन दिस क्वेश्चन. टेल मी स्टूडेंट्स, आई एम ऑलरेडी एक्सप्लेन द फॉर्मेट ऑफ ट्रायल बैलेंसेज. That two trial balances formats are, that is T format and general format. I am explaining here. See, this is T format and this is general format. Okay, this is T format and this is general format. And in this problem, what they are given? They are given T format. Okay, so debit balances are here and credit balances are here. Okay, so first item is opening stock, that is 18,000 opening stock. Then purchases, wages, carriage inward, cash in hand, insurance, postage and telegram, sundry creditors, land and building, furniture, traveling expenses, discount allowed, bad debts, bills receivable. Then capital account is also given, sundry creditors, bills payable, rent received and sales. Okay, and their amounts is also given, and here is the adjustment are also given. There is only four adjustment in this problem. Okay, how many partners in there in this business in this problem? Only two partners, that is Ganesh and Karthik. Two partner hai. Unka profit sharing ratio is given? No, there is no profit sharing is given. See, I am going to read this sentence one again. From the following trial balance of Mrs. Ganesh and Karthik, you are required to prepare trading and profit and loss account for the year ended 31st March 2011 and balance sheet as on that date after taking into account the additional information. Okay, so there is no information related ratio is given. So we, if the ratio is not given, we always considered equal ratio. Dono ka equal ratio hum log lene wale. Theek hai? So item we already read it. Then adjustments are, see, adjustment. Closing stock on 31st March 2011 was valued of ₹20,000. Outstanding wages ₹1,000. Depreciate furniture 10%. Insurance paid in advance ₹300. Okay. First we understand कि सबका घर कहाँ पे है, मतलब कि ओपनिंग, मतलब कि ट्रेडिंग अकाउंट में क्या जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस में क्या जाएगा और फिर बैलेंस शीट में क्या जाएगा. फिर हम लोग क्या करेंगे, पेंसिल लेके पहले जो आइटम जहाँ जाएंगे उसको हम लोग लिख के लेंगे. ठीक है, तो ओपनिंग स्टॉक जो दिया है ऑलवेज रिकॉर्डेड टू ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड, सो वी आर रिकॉर्डिंग ए टी डी. देन परचेसेस ऑलवेज रिकॉर्डेड टू ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड टी डी. देन वेजेस ऑलवेज टी डी, ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड. कैरिज इनवर्ड इज ऑल्सो रिकॉर्डेड इन ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड. सी, इफ कैरिज इनवर्ड इज गिवन इट इज रिकॉर्डेड टू ट्रेडिंग डेबिट साइड. इफ कैरिज आउटवर्ड इज गिवन सो इट इज रिकॉर्डेड टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. इन दिस प्रॉब्लम आउटवर्ड इज नॉट गिवन, सो कैरिज इनवर्ड इज गिवन. दिस वी जस्ट टेकिंग दिस कैरिज इनवर्ड अमाउंट इन प्रॉफिट ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड. कैश इन हैंड इज एसेट, ही आर राइटिंग एसेट. देन इंश्योरेंस इज पी एन एल अकाउंट. Which side? Debit side. Okay. Then postage and telegram, profit and loss debit side, PNLD. Then you just write PD also, profit and loss debit side. Sundry debtors are assets. Then land and building is asset. Furniture is asset. Traveling expenses is expenditure of their business, Ganesh and Karthik, so it is recorded to profit and loss debit side. Discount allowed, of course, profit and loss debit side, PD. Bad debts, profit and loss debit side. Then bills receivable, it is recorded to asset side. Okay, now this side, credit side. Capital is given, so it is recorded to liability side, LL. Sundry creditors, liability side, L. Then bills payable, L. Rent received, L means liability. Yeah? Rent received, profit and loss, PC. It means profit and loss, credit side. And sales is TC, trading account, credit side. ये जो problem दिया है, question problem, this is the
फॉर्मेट ऑफ ट्रायल बैलेंस एंड दिस इज टी फॉर्मेट. हम लोगों ने पहले क्या किया कि डेबिट बैलेंस से डिसाइड किया कि कौन से आइटम कहाँ जाने वाले हैं, फिर क्रेडिट बैलेंस से डिसाइड किया कि कौन से आइटम्स कहाँ जाने वाले हैं. ठीक है, फिर हम लोग जो फॉर्मेट बनाएंगे उसमें ये लोग पहले हम लोग रिकॉर्ड करेंगे. ठीक है, जैसे जैसे प्रॉब्लम में आएंगे, जब ट्रेडिंग अकाउंट जैसे आएगा वैसे हम लोग, जैसे कि अभी ट्रेडिंग अकाउंट हमने रिकॉर्ड किया, फिर वेजेस रिकॉर्ड किया, फिर परचेसेस रिकॉर्ड किया, फिर कैरेज इनवर्ट, फिर डायरेक्ट कैश इन हैंड जो कि आइटम नहीं है ट्रेडिंग का ना, तो प्रॉफिट लॉस हम लोग कहाँ रिकॉर्ड करेंगे, डायरेक्टली एसेट साइड में रिकॉर्ड करेंगे. ठीक है, फिर उसके बाद आता है इंश्योरेंस. इंश्योरेंस इज प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट साइड, तो डायरेक्टली हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस में पहले हम लोग ये तीनों फॉर्मेट बना लेंगे. अभी आज मैं उसकी प्रॉब्लम एक्सप्लेन कर रही हूँ, नेक्स्ट लेक्चर में आपको कैसे सॉल्व करना है वो बताने वाली हूँ. ठीक है, ये प्रॉब्लम आप समझ लो, क्योंकि आपको अगर आपको पहले क्या करना है, पहले ये जो ट्रायल बैलेंस का जो आइटम्स है वो पहले क्लियर कर लेना है कि कहाँ कौन से आइटम्स जाते हैं. अगर आपने आइटम्स नहीं क्लियर किए और एडजस्टमेंट की अच्छे से पढ़ाई कर ली तो भी आपके मार्क्स वहाँ पर जाएंगे, क्योंकि आइटम्स को, अगर आपके आइटम्स की जगह करेक्ट है जहाँ पे ट्रेडिंग में ही जाना चाहिए ट्रेडिंग में ही है, या फिर प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट में जाना चाहिए वहीं पे है, अगर आपने रॉन्ग कर दिया. फॉर एग्जांपल हम लोग लेते हैं मशीनरी, यहाँ पे क्या दिया फर्नीचर. फॉर एग्जांपल फर्नीचर की कितनी कॉस्ट दी है 28,000. अब फर्नीचर 28,000 कहाँ जाएगा, ऑफकोर्स इट इज़ रिकॉर्डेड टू एसेट साइड, लेकिन अगर आपने इसको लाइब्रेटी में लिख दिया है तो ये फिर ये क्या हो जाएगा, ये रॉन्ग हो जाएगा. और फिर अगर आपके एडजस्टमेंट आपने बराबर किया, डेप्रिसिएशन दिया होगा, यहाँ पे देखो डेप्रिसिएट फर्नीचर एट 10%, तो 10% अगर आपने लिखा और वो भी आपने लाइबिलिटी में 10% माइनस कर दिया और सेकंड इफेक्ट प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिखा, तो आपको वहाँ पे 0 marks मिलने वाला है. क्यों? क्योंकि आपने जो मिस्टेक कर दी है वो बहुत बड़ी मिस्टेक की है, दैट इज़ फर्नीचर इज़ ऑलवेज रिकॉर्डेड एसेट साइड, फर्नीचर इज़ फिक्स एसेट, हम लोगों ने 11th में ही पढ़ा है. तो अगर आपको आइटम्स अगर क्लियर नहीं है कहाँ पे रिकॉर्ड करना है, तभी अगर आपको एडजस्टमेंट्स क्लियर हैं लेकिन आइटम्स क्लियर नहीं है तो उसका कोई यूज़ नहीं है. पहले हमको क्या समझ के लेना है, पहले हमको ये समझ के लेना है कि कहाँ पे कौन से आइटम्स जाने वाले हैं. इसलिए तो मैंने पहले आइटम्स के लेक्चर लिए कि कौन से ट्रेडिंग में कौन से आइटम जाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस में कौन से आइटम जाते हैं, बैलेंस शीट में कौन से आइटम जाते हैं, फिर एडजस्टमेंट मैंने डिस्कस किया. ठीक है, समझ में आ रहा है? तो पहले हम लोग प्रॉब्लम में ये डिसाइड करेंगे कि कौन से आइटम्स कहाँ पे जाएंगे और उनका शॉर्ट फॉर्म हम लोग लिखेंगे. ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है वो देखो क्या है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिया है, दैट इज एडजस्टमेंट. और अगर आप एक चीज़ देखोगे तो यहाँ पे टोटल जो है वो सेम है. अगर आप यहाँ पे टोटल देखोगे तो 1,52,500 डेबिट की साइड की टोटल है, और क्रेडिट साइड की टोटल देखोगे आप, क्रेडिट साइड की टोटल है 1,52,500. यानी कि ट्रायल बैलेंस का ये बहुत बड़ा रूल है कि डेबिट और क्रेडिट दोनों की टोटल सेम आनी चाहिए. अगर आपकी टोटल सेम नहीं भी आती है ना, तो आप समझ लो कि आपका प्रॉब्लम रॉन्ग होने वाला है. इसका मतलब आपका प्रॉब्लम टैली नहीं होने वाला है. ठीक है, ये समझ में आ गया आपको. ट्रायल बैलेंस का रूल क्या है, ट्रायल बैलेंस दो फॉर्मेट में बन सकता है, एक तो टी फॉर्मेट में, दूसरा जनरल फॉर्मेट में. अगर आपको दिखाऊं तो इस प्रॉब्लम में, इस टेक्स्ट बुक में भी आपको दिखा सकती हूं. सी, दिस इज द फॉर्मेट ऑफ जनरल फॉर्मेट. देखा आपने, पर्टिकुलर्स डेबिट बैलेंसेस दिया है, पर्टिकुलर्स दिया है और नीचे एडजस्टमेंट दिया है. तो बच्चे वहाँ पे डर जाते हैं, फाइनल अकाउंट इसलिए उनको हार्ड लगता है क्योंकि फॉर्मेट ही दो टाइप के हैं ना. फॉर्मेट अगर आप अच्छे से समझ लोगे तो आपको ये प्रॉब्लम सिंपल जाने वाला है. ओके, ठीक है. यहाँ पे भी टी फॉर्मेट दिया है, क्वेश्चन नंबर 2 में भी टी फॉर्मेट दिया है देखो. और यहाँ पे देखो, हम लोग जो फर्स्ट प्रॉब्लम कर रहे हैं गणेश कार्तिक, वहाँ कार्तिक यहाँ पे भी आपको फॉर्मेट कैसे दिया है, टी फॉर्मेट दिया है. फिर एडजस्टमेंट जो है वो डिस्कस कर लेते हैं. फर्स्ट एडजस्टमेंट देखो, मैंने जो एडजस्टमेंट स्टार्टिंग में लिए वही एडजस्टमेंट यहाँ पे भी दिए हैं. फर्स्ट एडजस्टमेंट क्लोजिंग स्टॉक. क्लोजिंग स्टॉक ऑन 31st March 2011 वॉज वैल्यूड ₹20,000. ये मतलब उनका जो स्टॉक बचा है लास्ट ईयर का, 2011 का स्टॉक जो बचा है उनका 20,000 का है. तो इसका मैंने आपको बताया था TCA, यानी कि ट्रेडिंग क्रेडिट साइड एंड सेकेंड इफेक्ट बैलेंस शीट एसेट साइड. उसको ध्यान में रख लो क्योंकि ये एडजस्टमेंट बहुत कॉमन है और आपको एग्जाम में आने वाली है. उसके बाद है आउटस्टैंडिंग वेजेस ऑफ ₹1,000. अब इसके दो इफेक्ट होने वाले हैं. फिर हम लोग क्या करेंगे, पहले वेजेस को स्टार कर लेंगे या फिर अंडरलाइन कर लेंगे. ठीक है, पहले हम लोग वेजेस को अंडरलाइन, देखो मैंने वेजेस को यहाँ पे अंडरलाइन किया है और स्टार भी कर लेते हैं. ठीक है, उसके बाद है, अब इसका इफेक्ट क्या हम लोगों ने स्टडी किया है, वेजेस में हम लोग क्या करेंगे, इसका मतलब जो गणेश और कार्तिक है ना, 1000 वेजेस नहीं दे पाए अभी उनके लेबर को, तो लेकिन वो देने वाले हैं, कब देंगे पता नहीं लेकिन देने वाले हैं. तो हम लोग पहले क्या रिकॉर्ड करेंगे, इसको लाइबिलिटी में शो कर देंगे. ठीक है, क्योंकि उनकी लाइबिलिटी है, उनको पेमेंट करना है अभी गणेश और कार्तिक को 1000. और सेकेंड इफेक्ट हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट में वेजेस लिखते हैं ना,
ट्रेडिंग अकाउंट में वेजेस लिखते हैं उसमें ये वेजेस का खर्चा ऐड कर देंगे 1000, क्योंकि वो लोग देने वाले हैं जो कि इन्हें नहीं दिया है, लेकिन वो हम लोग रिकॉर्ड करेंगे। अगर हमको एक्यूरेट और फाइनल प्रॉफिट कार्ड निकालना है तो हमको रिकॉर्ड करना पड़ेगा, जो कि वो खर्चा अभी नहीं कर पाए लेकिन वो करने वाले हैं। फिर करने वाले तो अभी उसको ऐड करके फाइनल प्रॉफिट निकालो, बाद में उसका प्रॉब्लम रखेंगे नहीं हम लोग कि उसको बाद में ऐड करके उसका फाइनल प्रॉफिट निकालेंगे, पहले ही हम लोग ऐड कर देंगे उसको। भले ही आउटस्टैंडिंग तो आउटस्टैंडिंग वहाँ पे लिख दो ना, आउटस्टैंडिंग वेजेस, ठीक है। उसके बाद आता है डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन 10% है। फर्नीचर ऑफकोर्स हम लोग कहाँ रिकॉर्ड करने वाले, एसेट साइड में रिकॉर्ड करके 10% फर्नीचर से लेस करने वाले। और सेकंड इफेक्ट हम लोग कहाँ देने वाले हैं, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में, ठीक है। नेक्स्ट इज इंश्योरेंस पेड इन एडवांस, एडवांस में हो गया यानी कि प्रीपेड। अब बहुत बार आपको प्रीपेड ये वर्ड आए या ना आए, लेकिन ऐसा सेंटेंस आ सकता है इंश्योरेंस पेड इन एडवांस, इसका मतलब ही प्रीपेड है, ठीक है। अब देखो आउटस्टैंडिंग वेजेस दिया, लेकिन ऐसे भी सेंटेंस हो सकता है ना, वेजेस इज नॉट पेड ऑफ ₹3000, इसका मतलब ही आउटस्टैंडिंग है। तो आउटस्टैंडिंग वर्ड ढूंढते मत बैठो, सेंटेंस क्या दिया है वो समझ लो एडजस्टमेंट में, ठीक है। तो इंश्योरेंस पेड इन एडवांस वो 300 है, तो इसका पहला इफेक्ट क्या करेंगे हम लोग, पहले तो हम लोग क्या करेंगे, इधर फर्नीचर जो था उसको अंडरलाइन करेंगे, हम लोग फर्नीचर को अंडरलाइन नहीं किया, फर्नीचर को अंडरलाइन करके उसको स्टार कर लेंगे, ओके। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट इंश्योरेंस था, इंश्योरेंस कहाँ था ढूंढो, ये इसको अंडरलाइन करके मैं स्टार कर लेती हूँ उधर। क्यों अंडरलाइन किया, क्यों स्टार किया, हम लोग जो प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तब मैं बताऊंगी क्यों अंडरलाइन हम लोगों ने किया है, क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर प्रॉब्लम सॉल्विंग का है, यही प्रॉब्लम हम लोग सॉल्व करने वाले। और स्टूडेंट्स मैं आपको ये बोलूँगी, इस वीडियो से ये प्रॉब्लम आप, मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे अच्छे से फिगर दिखा रही हूँ, आप देख लो अच्छे से, क्योंकि ये प्रॉब्लम आपको कॉपी करना है आपके बुक में, ठीक है। ये प्रॉब्लम आपको कॉपी करना है आपके बुक से, ये प्रॉब्लम ठीक से लिख लो। पहले मैं डेबिट साइड आपको थोड़ा सा क्लोज करके दिखाती हूँ, ठीक है। वो अमाउंट ठीक से देख लो आप, एडजस्टमेंट भी है नीचे, एडजस्टमेंट देख लो, ये आपको रिकॉर्ड करना है आपके बुक में। उसके बाद मैंने क्रेडिट साइड दिखाई आपको, इधर कैपिटल है 50,000, गणेश का, कार्तिक का 30,000, सिंडिकेटर्स 10,000, बिल्स पेबल 7,800 है, रेंट रिसीव 2,200 है, और सेल्स है 52,500, ठीक है, ओके। तो ये प्रॉब्लम आप लिख लो, उसके बाद फिर हम लोग इसका सॉल्विंग देखने वाले हैं नेक्स्ट सेक्शन में, कि प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करने, मैं आपको बताने वाली हूँ कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करना है, फॉर्मेट बना के कोशिश करूँगी, क्योंकि बोर्ड नहीं है तो फिर एक पेज पे मैं ड्रॉ करके रखूँगी और फिर आपको एक्सप्लेन करूँगी। ये आइटम्स आपको समझ में आ गया, कहाँ कैसे पोस्टिंग करना है आपको, ये अच्छे से समझ में आ गया है आपको, ठीक है। एडजस्टमेंट सारे क्लियर हो गए हैं आपको। ये फॉर्मेट दो फॉर्मेट में आ सकता है, एक तो टी फॉर्मेट या फिर जनरल फॉर्मेट में आ सकता है। अगर आपको रेशो दिया है, आज मैं रेशो के बारे में भी आपको बता देती हूँ, इफ़ रेशो इज़ नॉट गिवन इन द प्रॉब्लम, बहुत बार रेशो नीचे भी दिया होता है एडजस्टमेंट में, वो भी पढ़ लेना पहले ठीक से, ठीक है। एडजस्टमेंट बहुत बार लास्ट में दिया रहता है, या फिर यहाँ पे तो दिया ही नहीं है उन्होंने, रेशो के बारे में कुछ बोला ही नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, गणेश और कार्तिक दोनों का रेशो हम लोग इक्वल लेने वाले हैं, ठीक है। लेकिन बहुत बार रेशो गिवन रहता है, फिर रेशो का कैलकुलेशन कैसे करना है, फॉर एग्जाम्पल रेशो इज 3:2, तो क्या करना है इसका, देखो अगर आपको रेशो दिया है, रेशो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपको रेशो दिया है, रेशो कैलकुलेशन बता देती हूँ मैं आपको, गणेश और कार्तिक हैं बराबर, गणेश एंड कार्तिक ये दोनों पार्टनर हैं, इनका रेशो है 3:2, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इनका टोटल करेंगे, ठीक है, और 3:2 रेशो है तो इनका टोटल हुआ 3+2 5। इसका मतलब अगर हम लोग एक पिज्ज़ा का बेस लेते हैं तो 1, 2, 3, 4, 5 ऐसे इसको हम लोग डिवाइड कर देते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, तो उसमें का 3, 3, 3 और 2, 2 ऐसे ऐसा पार्ट बनता है ना। तो इसका मतलब ऐसे हुआ कि 3 पार्ट जो है वो आउट ऑफ 5, 3 पार्ट किसका है, गणेश का है, और आउट ऑफ 5 2 पार्ट जो है वो है कार्तिक का, ठीक है। एक और एग्जांपल मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, फॉर एग्जांपल सोना
और मोना, ऐसे दो पार्टनर हैं और उनका रेशो है 2:4। तो हम लोग क्या करेंगे, 4+2 कितना हुआ, 6। तो सोना का 6 में 2 पार्ट है और मोना का 6 में 4 पार्ट है, ठीक है। अगर आपको रेशो दिया नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, इक्वल रेशो लेंगे। इक्वल रेशो यानी 1:1, तो इक्वल रेशो। अभी गिवन सम में गणेश और कार्तिक का जो सम है उसमें इक्वल रेशो है, तो हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे, 1+1 2, सो 1/2 एंड 1/2, ठीक है। 1/2 और 1/2 आ गया, इसका मतलब गणेश का जो, तो हम लोग इसको प्रॉफिट में कैसे कन्वर्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल गणेश और कार्तिक ने प्रॉफिट अर्न किया है 20,000, उनका नेट प्रॉफिट आया है, तो उसको डिवाइड करेंगे हम लोग इक्वली, तो आपको मालूम है 10,000 आ जाएगा एक का और दूसरे का इक्वली आ जाएगा 10,000। कैसे करेंगे इसको, 1/2 × 20,000, ठीक है। तो आंसर आपका अल्टीमेटली 10,000 यहाँ पे आ जाएगा। अभी ये तो बहुत सिंपल था, लेकिन अगर प्रॉफिट है 35,000 फिर क्या करेंगे, फिर 1/2 × 35,000। सो हम लोग 35,000 × 2 डिवाइडेड बाय 2 करेंगे, डिवाइडेड बाय अगर 2 करेंगे तो कितना आता है, 2 × 1 = 2, और यहाँ पे 5, यानी 17,500 आ जाएगा एक का गणेश का, सॉरी यहाँ पे जो दिया है 17,500, और 17,500 आ जाएगा किसका, कार्तिक का। अगर आप इसका टोटल करके देखोगे तो कितना आएगा, देखो 0,0,0 कैरी 1, 14, 15 प्लस, सो योर आंसर इज करेक्ट 17,500। ये समझ में आ गया आपको रेशो कैसे कैलकुलेट करना है, गणेश और कार्तिक का अगर रेशो दिया है तो कैसे कैलकुलेट करना है, क्योंकि पार्टनर्स है ना, पार्टनर से तो इसमें रेशो समझ में आना चाहिए कि कैसे हमें नेट प्रॉफिट कैलकुलेट करना है, ठीक है। यहाँ पे जो गणेश और कार्तिक का जो सम है उसमें इक्वल रेशो है, 1:1 ऐसे रेशो है, तो हम लोग क्या करेंगे कि जो अमाउंट आई है 20,000 आया नेट प्रॉफिट या फिर 35 आया, मैंने आपको इधर कैलकुलेशन दिखाया है कैसे कैलकुलेट किया है, 1/2 × 20,000, ये तो ठीक है 20,000 का एग्जांपल था, लेकिन 1/2 35,000 करके कैसे किया, 17,500 17,500 दोनों का आ गया, ठीक है। तो ये समझ में आ गया आपको, रेसोसिएशन समझ में आ गया है, ठीक है। क्योंकि बहुत बार आपको, अब मैं नेक्स्ट सेशन जब हमारा सेशन स्टार्ट होगा उसमें मैं प्रॉब्लम सॉल्विंग बताऊंगी। और एक चीज़ है, रेशो में अगर आपको प्रॉब्लम में रेशो नहीं दिया है तो इक्वल रेशो लेना है, अगर रेशो दिया है तो रेशो ऐसे कैलकुलेट करना है, ठीक है। अगर ऐसे भी रेशो नहीं दिया है, प्रॉब्लम में भी रेशो नहीं दिया है, तो वहाँ पे एक उन्होंने बोलता एक सेंटेंस में इंक्लूड किया होता है कैपिटल रेशो, ऐसे आपको बताया होता है कि पार्टनर्स आर शेयरिंग देयर प्रॉफिट ऑन कैपिटल रेशो। सो व्हाट इज़ कैपिटल रेशो, ये जो कैपिटल रेशो पार्ट है वो मैं आपको जब प्रॉब्लम में आएगा तभी आपको दिखाऊंगी कैसे कैपिटल के बेस पे रेशो कैलकुलेट करना है। अभी आपको सिर्फ यही समझ के लेना है इस प्रॉब्लम में कि पोस्टिंग कैसे हमको करनी है और उसके बाद फिर नेट प्रॉफिट कैसे डिवाइड करना है। ये जो प्रॉब्लम है इसमें हम लोगों ने ट्रायल बैलेंस देखा है, ये आपको स्टूडेंट्स प्रॉब्लम कॉपी करना है, प्रॉब्लम कॉपी करने के बाद एडजस्टमेंट लिखने हैं, क्योंकि इसी का सोल्यूशन मैं आपको बताने वाली हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। तो ये प्रॉब्लम आपके पास होना बहुत जरूरी है, ये कॉपी कर लो, आपको 5 to 6 minutes लगेगा ये कॉपी करने के लिए, ठीक है। जैसे फॉर्मेट में बताया वैसे कॉपी करना है, अपने स्टाइल में नहीं करना है। डेबिट बैलेंसेस दिया है, क्रेडिट बैलेंसेस दिया है, जैसे जैसे बैलेंसेस दिए हैं वो टोटल बैलेंसेस वैसे लिखने हैं और फिर उसे आपसे एडजस्टमेंट लिखना है, फिर मैं आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग बताने वाली हूँ। और जब आप नेक्स्ट लेक्चर देखोगे तो उसमें मैं आपको ट्रेडिंग, प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट, ये सारी चीज़ें इकट्ठा आपको सॉल्व करके दिखाने वाली हूँ। उसके बाद फिर हम लोग एडजस्टमेंट का सेशन लेंगे। ओके स्टूडेंट्स, बाय।